बिल्ली का बच्चा विस्कर्स हमेशा मुर्गियों के बारे में उत्सुक रहता था, लेकिन वे उससे डरते थे। एक दिन क्लक, एक बहादुर मुर्गी, उसके पास आई और बोली, तुम हमें इतना क्यों देखते हो? विस्कर्स ने कंधे उचकाए। मैंने हमेशा सोचा है कि तुम में से एक होना कैसा होता है। क्लुक मुस्कुराई। ठीक है, मैं तुम्हें दिखा सकती हूँ। उसके बाद से वे सबसे अच्छे दोस्त बन गए। विस्कर्स ने क्लुक को खेत के चारों ओर बिना पकड़े गए घूमना सिखाया और क्लुक ने विस्कर्स को खाना ढूंढने के सबसे अच्छे स्थान दिखाए। उन्होंने अपना पूरा दिन एक साथ खेत की खोज में बिताया, ये साबित करते हुए कि सबसे असंभावित दोस्ती भी सबसे खास हो सकती है।